राधे राधे दोस्तों, कृष्णा साउंड एंड इलेक्ट्रिकल्स में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ ठाकुर जी की कृपा आप पे सदैव बरसी रहे। देखिए, आज हमारे पास एक स्ट्रेंजर 501 की मशीन आई है, जिसमें प्रॉब्लम ये है कि इसका हम आवाज़ बहुत डाउन है, ना के बराबर। हमने ब्लूटूथ लगाया, बहुत ना के बराबर आवाज़ दे रहा। दूसरी बात क्या है, देखो, जब भी कभी आप ऑक्स लगाते हो तो यहाँ से हमने ये देखिए इसका फुल वॉल्यूम फुल खोल रखा है। अभी अगर हम देखो हाथ लगा रहे, कोई हमिंग नहीं किसी भी तरीके की, और ब्लूटूथ लगाते हैं तो बहुत ना के बराबर साउंड आता है, ये देखिए। और बाकी मशीन ओके है, सीरीज में देखिए ओके। अगर हम इसको ये डायरेक्ट कर देते हैं तब भी मशीन में देखिए हमने डायरेक्ट कर दिया, मशीन में कोई हमिंग या कुछ भी मतलब बोल ही नहीं रहा उसका पॉइंट वॉल्यूम। ये देखिए हल्का, बहुत ना के बराबर, ये देखिए। अच्छा, दूसरी बात, हमने जब यहाँ वॉल्यूम पे दिया तब भी कुछ नहीं बोल रहा है, ये देखिए। अच्छा, अब हम क्या करेंगे, सीधा यहाँ पे देखिए, जहाँ इसका मेन, आप यहाँ पे देखिए, ये इसका जो ऑडियो का वायर आ रखा है बीटी पे, उस पर अगर हम लगाते हैं तो तब भी ये देखो बहुत ना के बराबर। अच्छा, ये देखिए अब बोलने लगा, चले गया हमने, ये देखिए अब फुल आ गया और यहाँ पे कोई मतलब नहीं है, ये देखिए। तो आप समझ गए ना। अब आपको यहाँ से सीधा ये प्रॉब्लम, यहाँ से यहाँ तक का जो वायर है, ये देखिए, ये भी सही है। ये वॉल्यूम जो है आप उसको चेंज कर दें तो ये ओके हो जाएगी मशीन। अभी हम चेंज करते हैं और फिर आपको मशीन को टेस्ट करके दिखाते हैं।